सर्दी खांसी से राहत पाने के लिए कुछ असरदार घरेलू नुस्खे आजमाएं। पहले अदरक और शहद का मिश्रण लें। 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 से 3 बार लें। यह गले की खराश को कम करता है। फिर तुलसी और काली मिर्च की चाय बनाएं। 5 से 6 तुलसी के पत्ते, 2 काली मिर्च और थोड़ा अदरक उबालें। इसे छानकर शहद मिलाएं और दिन में 2 बार पिएं। हल्दी वाला दूध भी बहुत फायदेमंद है। 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर सोने से पहले पिएं। भाप लेना न भूलें। नीलगिरी तेल की 2 से 3 बूंदें गर्म पानी में डालकर भाप लें। अदरक और लहसुन का काढ़ा भी इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद करता है। नमक पानी के गरारे गले के दर्द को कम करते हैं। गुड़ और काली मिर्च का मिश्रण गले को साफ करता है। मूली का रस और शहद मिलाकर पिएं। यह बलगम वाली खांसी को दूर करता है। इन नुस्खों के साथ शरीर को गर्म रखें और आराम करें। अगर 4 से 5 दिन में आराम न मिले तो डॉक्टर से सलाह लें। ये नुस्खे न केवल नेचुरल हैं, बल्कि जल्दी राहत भी देते हैं।